शीत दिन स्टार्ट हो गलानी बहुत लोकंर प्रोब्लेम था जे ठंडा टिके पड़े ठंडा काश कफ स्टार्ट हो जाए। तो ये छुटकारा पाइबा बेस्ट रेसिपी है चिकेन सूप। जदि केबे ट्राए करना निहाती ट्राए करूँ आ ठंडा कफर रिलीफ पातु। मुझे नहीं 250 ग्राम चिकेन ताकू क्लीन करने मुझे लुण लेंबू आ गरम पानी ऐड कर 45 मिनिट पाखापाखि छाड़ी देती चिकेनटा जो थे कि बढ़िया से क्लीन हो तार जो आइंसा स्मेलटा भी बेसी लगे जेहेतु आम चिकेनटा बॉयल करके तार पानीटा को आम ये करवा तो से चिकेनटा बढ़िया से क्लीन करा दरकार। आगे देखो मुझे किसी परिवा गोटा गरम मसला रखी यूज करने आपण को जदि परिवा यदि अलग किसी दरकार ताले आपण माने ऐड करेंगे। 45 मिनिट पर देखो चिकेन के बढ़िया से क्लीन हो जाए तार कलर आप दुटा डिफरेंट जानीपे। तापर फटाफट मु प्रोसेसिंग को गली प्रेशर कुकर नेली से 2 टेबल स्पून ऑयल ऐड कली। तापर मुझे गोटा गरम मसला जमती कि गोलमरीच गुजराती दालचीनी लवंग तेजपत्र आउ परिवार अदा रसुण प्याज आउ बंधाकोबी गाजर कंचा लंका यही सब रखी आपड़ी ब्रोकोली मशरूम आप ऐड करेंगे। परिवा चिकेन को आम बहुत टाइम फ्राए करवानी आमको तार जो कच्चा पानीटा ही दरकार सेटा को आम सूप बनैबा जोटा कि आम बॉडी को पूरा मेडिसिन टाइप काम कर। तो देखो मुझे हार्डली 3 मिनिट फ्राए करना मो आम क्वांटिटी अनुसार पानी ऐड करदेली आम 15 मिनिट कुक करा। 15 मिनिट भितर आपंकर 3टा कि 5टा जितने भी सीटी आसपाई दिंतु कि 15 मिनिट कुक करूँ। देखो ये केते बढ़िया से आमर परिवा और चिकेन बॉयल हो निजे मुझे देखी भी देखिपे बढ़िया से पूरा सीझी चिकेन। तो एबे आमे कौन करिया ना ए जो पानीटा को आमे बढ़िया से छाणी नबा एई पानी रे ही आमे सूप बनेबा। आपण माने जदि परिवा सेठू दरकार अछि ताले आपण ऐड करंतु जदि आपण प्योर चिकेन सूप पीवार अछि परिया को स्किप करंतु। तो मु चिकेन जहां हाड़ था ताको बढ़िया से टुकड़ा टुकड़ा करनेली हाड़ को सेपरेट करदेली सेई पानीटा को आउथरे बढ़िया से फुटै नेली तापर सेठू चिकेन जो सब टुकड़ा टुकड़ा करके रखिथिली ताको मु ऐड करदेली। एबे आको आमे 5 रु 10 मिनिट बढ़िया से फुटैबा। फुटे सारापर कलर पर मुझे 2 टेबल स्पून सोया सॉस ऐड करी। तो आपण मैंने क्वांटिटी अनुसार जब बेसी अच्छी ताले आप 2 टेबल जगह 4 टेबल भी ऐड करेंगे। जेहेतु मत ठंडा थिला तो मुझे टिके स्पाइसी चिली फ्लेक्स ऐड करछि। मुझे कॉर्नफ्लोर माने ऐड करी नथिली मते दरकार नथिला। आपण माने जदि टिके थिक दरकार अछि ताले कॉर्नफ्लोर 2 चम्मच ऐड करि परिबे। तापर मुझे गोटे अंडा रखीछि ताको ऐड करिया पई तापर मु टिके गोलमरिच गुंड ऐड करथिली। तापर गोलमरिच गुंड टिके देखंतु बॉयल हेकि बढ़िया से फुटीगला हे आसला बेलू मुझे ये अंडाटा को ऐड करदेली। आ अंडाटा आप गोटे जगह नु चारिटा बुले ऐड करेंगे। तार देखते कौ टाइप माने से होइछि मस्त लगे। आपण मानू ठंडा जदि मेडिसिन दरकार ताहे निहाती चिकेन सूप पियंतु आ देखिए आपण केते रिलीफ मिलिबो। तापर मुझे खूब सारा धनिया पत्र ऐड करथिले जार माने टेस्ट स्मेल पूरा कौन कहिबी लास्ट माने टिके लेंबू ऐड करंतु। तापर आपण माने एई टाइप रो चिकेन सूप घरे बनातु आ रेस्टोरेंट चिकेन सूप को भूली जिबे। आ शीत दिन तो यहाँ मस्ट ट्राए रेसिपी जदि आपण माने ट्राए केबे करि नाहांती ताले करंतु। बेसिकली जदि आपण माने ठंडा हे जे कफरे तंटी पूरा जाम हो जाउछि ताले ए रेसिपीटा निहाती ट्राए करंतु। आ मते कमेंट रे जणांतु आपण माने केमथि लागला काहेकि ना मु सेटा ट्राए करिछि सेइथि पई मु आपण मानक सहित रेसिपीटा शेयर कली। आ वीडियोटी भल लागिले निहाती चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक कर देबे। जय जगन्नाथ।